द्वितीय प्रहलादे श्री श्वेता सता व्यवस्थत मन्वंतरे अष्टाविशति में कलयुग कल प्रथम चरण जम्बूद्वीपे भरतखंडे वर्षे आर्यावताम तर्गत हिमपर्वत प्रदेश वेदराखंड अंतर्गत प्रयाग सुदर्शन क्षेत्रे अलगंदा भागीदी गुप्त रूप त्रिवेणी संगम श्री ऊपर राम उपराम जी का मंदिर भगवान राम बच्चा के नेान दिया सीताराम चरणारविंद का उत्तर भारत नाम संवधरे सूर्य पक्षे वंशी मासे सप्तमी तिथौ गुरुवार सुधा अपना नाम बाबू अपना गोत्र श्रीमती का नाम बोली सब बच्चों का नाम बोली आ, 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 आप तो बोलो, बोलो गंगा पूजा आप बोलो पूजा पितृ आप बोलो सौभाग्य पूजा सौभाग्य पूजा पति के आगे होता है ना गंगा यहाँ से बन गई है और ये है पितरों के लिए। उनका हो गया पितरों का आपका हो गया है सब पति का आगे बोलो चूड़ी बिंदी मांग खिलूर कजल गंगा बस ये पति के लिए लाते ला हैं जैसे आप सूख मूसरे बार कोई लाता नहीं दक्षिणा में हो जाता है <laughs> और आपने देना पित्रों के बोलो अन्नदान गौदान गोदान भूमिदाना चांदी ढूँगा मोती प्रकार दानों का राजी से, से। खुशी जी बाबू यहाँ बोलने वाला नहीं है ऊपर वाला बैठा है देने वाला नारायण है वही सबकी पूर्ति करता है देने वाला दिलाने वाला वही है हाँ, मनुष्य कुछ नहीं है दिया, दिया संग चलेगा खाया पिया जो खा लिया बदन में अपना है जो दान करके ये संग में जाता है खाली पितरों को सुधाना है आपने उनको अपने पिता को दादा दादी को सुधाना मैं ये दे रहा हूँ ঝুট বলতে এত টাইম ধরে আপনারা ভিডিওর যে অংশটুকু দেখছিলেন সেটা হচ্ছে দেবপ্রয়াগে গঙ্গা অলোকনন্দা আর ভাগরথের যে সঙ্গমস্থল সেখানে দাঁড়িয়ে আমরা সাংসারিক মঙ্গল কামনা এবং পরিবার পরিজনদের সুস্থতা একটা পুজো দিয়েছিলাম আর ওখানে তারপরে আমার হাজব্যান্ড ওর বাবার নামে একটু তর্পণও করেছিল কারণ ওখানকার পুরোহিত বলেছিল যে তর্পণ নাকি ওখানে করা যায় তো সেই কারণে ও তর্পণটা করেছিল জানি না এর ভালো মন্দ আমি বলতে পারবো না তো যাই হোক বিশ্বাসে মিলায় বস্তু তর্কে বহুদূর সেখান থেকেই Bye. আমরা এখন দাঁড়িয়ে আছি রোড সাইডে উপরের দিকটায় তো আমরা নিচে নেমেছিলাম একটু আগে যে জায়গাটা দেখছিলেন একটুখানি ত্রিকোণ টাইপের ওই জায়গাটায় ওখানে একটা মন্দিরও আছে আর আমরা কিছুটা এগিয়ে গিয়ে একটা ফুট ব্রিজ আছে মানে নদীর উপর থেকে সেই ব্রিজটা ধরেই অনেকটা হেঁটে গিয়ে ওই জায়গাটায় পৌঁছেছিলাম ওখানে মাছ আছে প্রচুর সবাই এরা মাছকে খাবার দিচ্ছিল ভীষণ ভালো লাগছিল এত সুন্দর একটা পরিবেশ ভিডিওটা ভালো লাগলে ফলো করে লাইক কমেন্ট করবেন যাতে পরবর্তী ভিডিওগুলো খুব সহজে আপনাদের কাছে পৌঁছে যেতে পারি